मुंबई की लाइफलाइन लोकल ट्रेनों में अब बुजुर्गों का सफर होगा आसान। जी हां, रेलवे ने शुरू की है बुजुर्गों के लिए एक विशेष पहल जिसके तहत बुजुर्ग आसानी से अपना सफर तय कर सकते हैं। भीड़ और धक्का मुक्की के बीच रोजाना जान जोखिम में डालकर सफर करने वाले वरिष्ठ नागरिकों को अब बड़ी राहत मिलने जा रही है। मुंबई हाई कोर्ट के आदेश के बाद पश्चिम रेलवे ने बड़ा फैसला लेते हुए सभी लोकल ट्रेनों में वरिष्ठ नागरिकों के लिए अलग कंपार्टमेंट बनाने की प्रक्रिया तेज कर दी है। फिलहाल 40 लोकल ट्रेनों में यह सुविधा शुरू हो चुकी है, जबकि अगले 10 महीनों में 65 और ट्रेनों में वरिष्ठ नागरिकों के लिए विशेष डब्बे तैयार किए जाएंगे। चर्चगेट से और जाने वाली ट्रेनों का 7वां डिब्बा में एक कंपार्टमेंट बुजुर्गों के लिए तैयार किया जा रहा है, जिसकी क्षमता 27 सीटों की है। अब बुजुर्ग यात्रियों के लिए आरक्षित रहेगा। रेलवे इस पूरी योजना पर करीब 4 करोड़ 60 लाख रुपए खर्च करने जा रहा है। जी देखिए, वेस्टर्न रेलवे हम ये इंश्योर कर रहे हैं कि जो हमारे सम्मानीय पैसेंजर्स, खास करके जो सीनियर सिटीजन्स हैं, उनको ट्रेन में चढ़ने उतरने में किसी भी प्रकार की कोई दिक्कत ना हो, सीट मिलने में दिक्कत ना हो। इसके लिए हम उनके लिए एक डेडिकेटेड कंपार्टमेंट को मॉडिफाई करा रहे हैं, ताकि खास करके पीक टाइम में उनको ट्रेन में आसानी से चढ़ पाएँ, आसानी से सीट मिल सके और आसानी से वो उतर पाएँ। इसके लिए हम जो हमारे 12 कार ट्रेन्स होते हैं, उसका जो लगेज कंपार्टमेंट है, उसमें से एक लगेज कंपार्टमेंट को हम, हमारे टोटल 4 लगेज कंपार्टमेंट होते हैं, उसमें से एक लगेज कंपार्टमेंट को हम मॉडिफाई करके सीनियर सिटीजन्स के लिए बैठने की जो है उसमें मॉडिफिकेशन कर रहे हैं। ये काम प्रगति पर है और अभी तक हमने ऑलरेडी 40 रेक्स, जो 40 हमारे ट्रेन्स हैं, उनमें हमने ऑलरेडी मॉडिफाई कर ली है और बाकी जो ट्रेन्स हैं हमारे और 65 ट्रेन्स, उनमें ये सारी मॉडिफिकेशन आने वाले समय में कंप्लीट हो जाएगा और ये पूरा का पूरा काम, मतलब कि इस फाइनेंशियल ईयर में ये पूरा का पूरा काम कंप्लीट कर लिया जाएगा। और इससे जो है हमारे जो सीनियर सिटीजन्स हैं उनको बहुत आराम मिलता है और उनकी बहुत अप्रिशिएशन ऑलरेडी हमें मिली है। ये टोटल 4.6 करोड़ से ज़्यादा का ये पूरा प्रोजेक्ट है और इसको हम प्रायोरिटी पे कंप्लीट कर रहे हैं। और एक बार जब ये कंप्लीट हो जाएगी तो हमारे जो सीनियर सिटीजन पैसेंजर्स हैं, उनको पीक टाइम, नॉन पीक टाइम, जब भी उनको ट्रैवल करना है, उनके लिए डेडिकेटेड सीट्स जो है रहेगी यहाँ।